अरे इसकी बहन की बहुत जोर से टट्टी आ रही यार। अरे दीदी, खुली दुकान छोड़ के कहाँ जा रही इतनी तेज भग के? अरे भाई मुझे बहुत जोर से टट्टी आ रही, थोड़ी देर मेरी दुकान का ध्यान रखना। ठीक है, ध्यान तो रख लूंगा, पर थोड़ा जल्दी आना। ठीक है भैया। आतंक का दूसरा नाम बाबू भाई, 2 साल। तेरा तो गेम बजाना पड़ा। अरे दीदी, तुम्हारी दुकान में चोर घुस गया। क्या चोर घुस गया? चल तो चोर को सबक सिखाते हैं। चलो। अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा। कौन है रे मेरी दुकान के अंदर? अरे मुझे लगता है दुकानदार को पता चल गया मैं दुकान के अंदर हूँ। अरे भाई साहब, मैं चोर नहीं, बिल्ली हूँ, बिल्ली। म्याऊ, म्याऊ। अच्छा तो बिल्ली है, कोई बात नहीं। मेरी दुकान में मैं 5 साल के लिए ताला लगा के जा रही हूँ। क्या मुझे 5 साल के लिए दुकान के अंदर बंद रहना पड़ेगा? तो भाई साहब मैं बिल्ली नहीं, चोर हूँ, चोर। अच्छा तो तू चोर है, कोई बात नहीं। फिर भी मेरी दुकान में मैं 5 साल के लिए ताला लगा के जा रही हूँ। खोलो खोलो, मैं बिल्ली नहीं, चोर हूँ, चोर।